a medicine which was meant to save lives, is now center of global health crisis. A contaminated cough syrup which was manufactured in India led to deaths of dozens of children across multiple countries. What went wrong? Let's figure out. बिल्कुल सही सवाल। ज़्यादातर कॉफ सिरप सेफ होते हैं। लाखों लोग रोज इस्तेमाल करते हैं बिना किसी प्रॉब्लम से। लेकिन कुछ कॉफ सिरप उनके रॉ मटेरियल के इंग्रेडिएंट के कारण अनसेफ हो जाता है। इसका पहला एग्जांपल हमें 1972 चेन्नई में मिला था। मतलब 50 साल से ये सिलसिला चल रहा है क्या? 1972 में शुरू हुआ है चेन्नई में, 1986 में मुंबई, 1988 में बिहार, 1998 में गोरेगांव और 2020 में जम्मू एंड कश्मीर, और रिसेंटली अक्टूबर 2025 में मध्य प्रदेश। कम से कम 24 बच्चे अपनी जान खो बैठे। ज़्यादातर बच्चे 5 साल की कम उम्र के भी थे। क्या होता है कप सिरप के अंदर? मतलब इतना डेंजरस होता है क्या पीने से? सिरप को समझने के लिए दो चीज़ समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, एपीआई और सॉल्वेंट। एपीआई यानी एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट। ये वो केमिकल है जो बीमार को ठीक करता है, जैसे बुखार की दवाई में पैरासीटामोल। इसके साथ जो मिलता है वो सॉल्वेंट। सॉल्वेंट ज़्यादातर कॉफ सिरप में प्रोपिलीन ग्लाइकॉल यूज़ किया जाता है। ये एक सेफ सॉल्वेंट है जो ओरल कंजम्पशन के लिए फिट है। लेकिन कुछ इंडस्ट्रीज प्रॉफिट कमाने के लिए डाइथिलीन ग्लाइकॉल ये यूज़ करते हैं। डीईजी एक इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट है। तो डीईजी यूज़ किधर होता है इंडस्ट्री में? डाइथिलीन ग्लाइकॉल एक इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट है। ये एंटी फ्रीज, ब्रेक फ्लूइड या फिर रेजिन बनाने में इसे यूज़ किया जाता है। ये ओरल कंजम्पशन के लिए बिल्कुल भी नहीं है। अगर गलती से भी या फिर जानबूझ के इसे बच्चों की कॉफ सिरप में डाला गया तो बच्चों में किडनीज काम करना बंद कर देते हैं। इसे हम अक्यूट किडनी इंजरी भी कहते हैं। तो क्या मध्य प्रदेश वाले केस में भी यही हुआ था? डीईजी था क्या कॉफ सिरप में? हाँ, कॉफ सिरप का नाम था कोल्ड्रिफ और इसे मैन्युफैक्चर करने वाला कंपनी श्री सेन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड। ये तमिलनाडु का कंपनी है। इन्वेस्टिगेशन होने पर पता चला कि डीईजी का लेवल अप्रूव्ड लेवल से 500 गुना ज़्यादा था। 500 गुना? ये तो सीधा जहर है। बिल्कुल जहर निकला। जब इंस्पेक्टर्स इंस्पेक्शन करने फैक्ट्री पहुंचे तो 300 से ज़्यादा वायलेशंस निकले, और उस फैक्ट्री में कोई केमिस्ट्री नहीं था प्रोडक्शन सुपरवाइज करने के लिए, और रॉ मटेरियल्स उसकी तो टेस्टिंग ही नहीं की गई थी। मतलब कंपनी को सब कुछ पता था, फिर भी जानबूझ के कंपनीज बेच रहे हैं। हाँ भाई, यही दुख की बात है। दो और कॉफ सिरप, रेस्पी फ्रेश टीआर और री लाइफ, इनमें भी डीईजी पाया गया। एक अलग का केस राजस्थान से, जहां सरकार से दी गई कॉफ सिरप से भी बच्चों का मौत हो गया। भाई ये तो सिर्फ इंडिया की बात है। मैंने सुना इंडिया के बाहर भी बच्चे मर गए। सिर्फ मध्य प्रदेश का सीन नहीं। 2022 में गैम्बिया के देश में हरियाणा का एक कंपनी मेड इन फार्मास्यूटिकल्स, इनके कफ सिरप से करीब 70 बच्चे मारे गए हैं। और उसी साल उज़्बेकिस्तान में 18 बच्चों की मौत हो गई है, और वो डॉक वन मैक्स कफ सिरप से हुई। ये मैरियन बायोटेक लिमिटेड मैन्युफैक्चर करते थे। कैमरॉन, उसका क्या है? अप्रैल 2023 में कैमरॉन के नॉर्थ वेस्टर्न एरिया में फुंगडोंग करके डिस्ट्रिक्ट में 6 बच्चों की मौत हो गई, और उनका शक आया नेटरकोल्ड कप सिरप में। कप सिरप का कंटेंट्स पैरासीटामोल और क्लोरफेनरामिन मैलेट। नॉर्मल कंटेंट्स ही था, लेकिन उनमें कंटेमिनेशन ज़रूर था। लेकिन अगर वो मौत सिर्फ 6 बच्चों की सीमित थी तो सिचुएशन डिफरेंट होता। लेकिन जून 19 2023 को आते वो 12 बच्चों की मौत से इंक्रीज हुआ, और फाइनली जुलाई 2023 में डब्ल्यू एच ओ के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इस नेटर कोल्ड कप सिरप में
करीब 28.6% डाइथिलिन ग्लाइकॉल का कंटेमिनेशन था। परमिसेबल लिमिट लेस देन 0.1%, मतलब करीब 200 गुना ज़्यादा कंटेमिनेशन था डाइथिलिन ग्लाइकॉल का। इन्वेस्टिगेशन ट्रेस करना चालू किए और इन्वेस्टिगेशन ट्रेस करने पर एक नाम सामने आया, रेमन लैब्स, जो इंदौर मध्य प्रदेश में लोकेटेड है। अगस्त 2023 ने सीडीएसओ और मध्य प्रदेश स्टेट ड्रग कंट्रोलर दोनों ने इंस्पेक्शन किया और कंफर्म किया कि हाँ, रेमन लैब्स के नेटर कोड कप सिरप में कंटेमिनेशन है, और उन्होंने सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग पे स्टॉप लगाया, मतलब रोक दी। नो अरेस्ट, नो लाइसेंस रिवोकेशन और नो एफआईआर, बस मैन्युफैक्चरिंग को स्टॉप किया गया था। और वही रेमन लैब्स ने इंदौर में एक नया फैक्ट्री खोल दी विद अपग्रेडेड फैसिलिटीज, बट विद द सेम लाइसेंस नंबर। मतलब ये तो छूट गया। हाँ भाई, तीनों देशों को मिला के 100 से भी ज़्यादा बच्चे मारे गए, और 2025 में ये सिलसिला फिर से रिपीट हुआ। इसका मतलब एपीआई दिल जैसा है और सॉल्वेंट शरीर जैसा। अगर पूरा शरीर ही जहरीला हो तो दिल कितना भी अच्छा हो, ये फर्क नहीं पड़ता ना। हाँ, सही पकड़ा है। अगले वीडियो में देखते हैं कि ये गलती बार बार क्यों होती है, चेक कौन करता है इन फैक्ट्रीज को, और कोई रेगुलेशन है क्या हमारे गवर्नमेंट के अंदर।